अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद है तमाम भाई खैरियत के साथ होंगे। आज की वीडियो में हम आईसीज़ की पहचान और उनकी वर्किंग को समझेंगे। अच्छा, बोर्ड में ये एक आईसी है जिसके इर्द गिर्द बक कॉइल्स लगी हुई हैं। ये बड़ी बड़ी कॉइल्स हमें देखने को मिलती हैं। तो ये पावर आईसी की पहचान है। यहाँ पे आप एक ये थोड़ी सी बड़े साइज़ की आईसी देख रहे हैं। ये सॉफ्टवेयर की आईसी है। ये चौरस भी होती है और थोड़ी सी लंबाई के साइज़ में होती है। यहाँ पे इसमें हमारी फ्लैश फाइल होती है। तो आप एक इसके साथ ही एक ये सेक्शन अलग से देखने को मिल रहा है। कॉर्नर में एक काफ़ी बड़ा सेक्शन है, तो आप ये देख पा रहे होंगे। इसके साथ एक ये आईसी लगी हुई, ये यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हमारी जो है वो केबल लगती है, एंटीना वायर वाली, उसको हम आरएफ केबल भी कहते हैं। तो इसका ये जो सिग्नल है, ये सबसे पहले जो हमारा जिस आईसी में जाता है वो हमारी वो आईसी होती है 2G आईसी, इसको हम कहते हैं 2G PFO भी कहते हैं। इसके साथ अच्छा, इसके साथ आप देखेंगे तो ये एक क्रिस्टल लगा हुआ है जो इसको सिग्नल फ्रिक्वेंसी इस साथ वाली आईसी को फराहम करता है। और ये हमारी WTRSC या SDR कह लें, और इसको आप RFIC भी कह सकते हैं, रेडियो फ्रिक्वेंसी सिग्नल्स लेने के लिए। तो ये हमारा जो सेक्शन है, ये हमारा नेटवर्क का सेक्शन है। ये ऊपर की तरफ जो है ये हमारी एक और आईसी लगी हुई है। ये भी, इसका काम भी सिग्नल्स जो है वो रिसीव करना होता है और ट्रांसमिट करना होता है। तो ये इसके साथ जो है वो आपको मैं इधर थोड़ा सा और दिखाता हूँ। ये हमारी पावर आईसी के साथ अगर आप इधर कॉर्नर की साइड पर देखें तो बहुत छोटी छोटी सी दो आईसियाँ जो हैं वो हमें देखने को मिल जाती हैं। तो इस तरह की आईसीज़ हमें लाइट सेक्शन में भी देखने को मिल जाती हैं, और डिस्प्ले के लिए जो ग्राफिक बनता है उसके लिए भी कंपनी इस तरह की आईसीज़ हमें दे देती है। ये ग्राफिक के लिए हैं। तो इस बोर्ड की दूसरी तरफ मैं आपको लेके जाता हूँ। तो यहाँ पर ये एक छोटे से सेक्शन में, ये इसका लाइट सेक्शन है। यहाँ पे ये बूस्ट कॉइल लगी हुई है और 6 लेग की एक छोटी सी आईसी दी गई है। और इसके साथ दूसरी तरफ अगर हम देखें तो ये हमारा एक चार्जिंग आईसी है। यहाँ से VPH जो है वो बनता है, पावर आईसी को दिया जाता है। ये इसके साथ इसकी कॉइल लगी हुई है। और यहाँ पर ये एक और चौकोर बड़े साइज़ की आईसी जो होती है वो हमारा CPU है। बिल्कुल चौकोर ज़्यादातर रहता है ये, और ये बड़े साइज़ में रहता है। इसके साथ जो है वो हमारी रैम लगी हुई है बड़े साइज़ की। ये भी चौकोर होती है, लेकिन इसकी जो थोड़ी सी लंबाई है वो ज़्यादा रहती है। तो ये हमारी रैम है। तो इसके अलावा मैं आपको एक और बोर्ड पर, यहाँ पर ये एक और आईसी है, एक छोटा सा सेक्शन है। ये हमारा ब्लूटूथ और वाईफाई के लिए एक ही आईसी कंपनी ने दी है। इसमें हमारा ब्लूटूथ, वाईफाई और NFC जो होते हैं वो एक ही आईसी के अंदर कंपनी ने मर्ज किया हुआ है। ये छोटा सा सेक्शन इसको कंट्रोल करने के लिए कंपनी ने बनाया है। अगर हमारा कोई मसला ब्लूटूथ से आता है या वाईफाई से आता है तो वो हमें इस सेक्शन में काम करना है। ये साथ ही एक छोटा सा सेंसर डिस्प्ले के लिए लगा हुआ है। तो ये एक छोटा सा सेक्शन आप देख रहे हैं। यहाँ पे एक और चौकोर और थोड़ी सी लंबाई में देखने को आईसी मिलती है। ये 4G PFO है, मतलब जो 4G के सिग्नल्स फ्रिक्वेंसी को जो कंट्रोल करती है वो ये आईसी होती है। तो मैं आपको अभी जो है वो एक और बोर्ड में कोशिश करता हूँ कि आपको भाइयों को मज़ीद इसमें इन्फॉर्म करूँ। अच्छा, ये मॉसफेट लगे हुए हैं छोटे छोटे से। इसमें जो है हमारा जो चार्जिंग के जो V बस की लाइन है वो इसमें इंटर होती है और इसके ज़रिए से इसको कंट्रोल किया जाता है। अच्छा, इस एक और बोर्ड में आप ये देख रहे हैं, ये हमारा बैटरी कनेक्टर है। लेकिन इसके साथ आप अगर एक ऊपर देखें तो ये एक बड़े साइज़ की आईसी है। ये 2G PFO है। इसकी पहचान ये है कि जहाँ हमारी RF केबल लगती है, एंटीना वायर, तो ये इसका जो पहली लाइन होती है हमारी, वो लाइन जो है वो इस आईसी के अंदर जा रही होती है। तो ये हमारी 2G सिग्नल्स को रिसीव करती है। लेकिन ये जो हमारी 3G 4G के जितने भी सिग्नल्स ट्रांसमिट होते हैं बाहर की तरफ, वो इसी आईसी से गुजर के होते हैं। तो ये हमारी आईसी रिसीविंग की और ट्रांसमिटिंग का काम करती है। अच्छा, ये छोटे छोटे, जैसे मैंने पिछले बोर्ड में बताया, छोटे छोटे कॉइल्स और कैपेसिटर्स हमें देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे फ़िल्टर्स हमें छोटे छोटे ब्लैक कलर के, ब्लू कलर के देखने को मिल रहे हैं। तो ये जिस आईसी के इर्द आपको देखने को मिले ज़्यादा तादाद में, तो वो हमारी RFIC होती है, जिसको हम WTR SDR भी कहते हैं। तो ये सेक्शन कंपनी जो है वो एक प्रोटेक्शन शील्ड लगा के अलग से पैक करके भेजती है। बाज़ औक़ात इसमें 4G ऐसी नहीं होती,
तो वो कंपनी दूसरी जानिब या बैक की जानिब या साथ कहीं उसको मर्ज कर देती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका जी, दुआओं की दरख्वास्त है।